गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट एपिसोड नंबर 6 ऑफ चैप्टर नंबर 6 क्लास 7th एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इज द ट्रायंगल्स एंड इट्स प्रॉपर्टीज एंड टुडेज टॉपिक फॉर द डिस्कशन इज पाइथागोरस थ्योरम. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थ्योरम एंड इट इज यूज्ड इन सो मेनी प्रॉब्लम्स. सो पाइथागोरस थ्योरम व्हाट इट सेज, सपोज As shown in the figure, ABC is a right angled triangle. This ABC is a right angled triangle at B. It is right angle at B. B पे जो है वो right angle यानी 90 degree का angle बना हुआ है. And the side opposite to the right angle, the side opposite to the right angle, तो right angle ये है, इसके opposite side कौन सी है? AC. So the side opposite to the right angle is called the hypotenuse. This is hypotenuse and the other sides are, this BC is the base and AB is the perpendicular. So now according to Pythagoras theorem, now the Pythagoras theorem, so what is this Pythagoras theorem? According to Pythagoras theorem, Pythagoras theorem क्या बताती है? In a triangle ABC, in a right angle triangle ABC, which is right angled at B, this AC square is equal to AB square प्लस बी सी स्क्वायर. दिस इज ए पाइथागोरस थ्योरम. ए सी स्क्वायर यानी हाइपोटेनियस का स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी स्क्वायर यानी परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर मतलब बेस का स्क्वायर. एंड दैट इज इन ए राइट एंगल ट्राइंगल, इन ए राइट एंगल्ड ट्राइंगल, in a right angle triangle, the square of the hypotenuse is equal to the sum of squares of other two sides. So this is a Pythagoras theorem. Now what is Pythagoras theorem? According to Pythagoras theorem, AC square is equal to AB square plus BC square. Yani this AC square is equal to AB square plus BC square in a right angle triangle. And how can we read it? In a right angle triangle, the square of the hypotenuse is equal to the sum of the squares of the other two sides. So now the converse of Pythagoras theorem. So what is the converse of Pythagoras theorem? Just I have read about the Pythagoras theorem. Now it is the converse of Pythagoras theorem. So what it is? If the square of one side of a triangle If the square of one side of a triangle is equal to the sum of the squares of the other two sides,
other two sides, then the triangle is a right angle triangle. Then the triangle is a right angle triangle. And the next important point is that the angle opposite to the longest side. Achha, this is very important point. Whenever you will solve the problems related with the Pythagoras theorem, you should bear in mind that this point. And what is this point? The angle opposite to the longest side. यानी जो longest side होगी वो क्या होगी? Hypotenuse. Longest side इसमें अगर पाइथागोरस थ्योरम में तीन साइड्स ट्रायंगल की दी हुई है तो जो लॉन्गेस्ट साइड होगी उसको वही हाइपोटेनियस होगी. द एंगल अपोजिट टू द लॉन्गेस्ट साइड, कौन सी लॉन्गेस्ट साइड? हाइपोटेनियस जिसको बोलते हैं, हाइपोटेनियस विल बी ए राइट एंगल. So what it says, converse of Pythagoras theorem. Converse of Pythagoras theorem क्या कहती है? If the square of one side of a triangle is equal to the sum of the squares of the other two sides, then the triangle is a right angle triangle. यानी अगर किसी triangle में एक side का square जो है वो बाकी की दो साइडों के स्क्वायर के सम के अगर बराबर है तो वो एंगल कैसा होगा? राइट एंगल ट्रायंगल होगा. और इंपॉर्टेंट पॉइंट इज दैट द एंगल अपोजिट टू द लॉन्गेस्ट साइड यानी हाइपोटेनियस, यानी जो भी एंगल हाइपोटेनियस के अपोजिट होगा वो कैसा होगा? विल बी ए राइट एंगल. वो 90 डिग्री का होगा. कौन सा एंगल राइट 90 डिग्री का होगा? जो हाइपोटेनियस के अपोजिट होगा. जैसे ये हाइपोटेनियस है, इसके अपोजिट कौन सा एंगल है? दिस एंगल इज 90 डिग्री. सो नाउ आई एम कमिंग टू द एक्सरसाइज 6.5. द क्वेश्चन नंबर 1 ऑफ एक्सरसाइज 6.5, व्हाट इट सेज, टेक द करेक्ट आंसर. एंड ए पार्ट इज इन ए राइट एंगल ट्रायंगल एबीसी. अगर एबीसी कोई राइट एंगल ट्रायंगल है तो ए सी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर इक्वल टू ए बी स्क्वायर है. तो द हाइपोटेनियस इज, तो हाइपोटेनियस क्या होगा? तो पाइथागोरस थ्योरम ये बताती है कि जो हाइपोटेनियस का स्क्वायर उसकी रेस्ट टू साइड्स के स्क्वायर्स के सम के बराबर होता है. तो हाइपोटेनियस कौन सा हुआ? ये ए बी. तो आंसर इज ए बी. आंसर सेकंड, दैट इज ए बी. सो ए बी इज द राइट आंसर. नाउ बी पार्ट क्या कहता है? In the given right angle triangle, so question number 1 B part, in the given right angle triangle the value of x is, एक हमको right angle triangle दिया हुआ है, right angle B पर right angle है वो ABC, तो इसमें हमको इस x की value निकालनी है. एक side हमको 10 centimeter, एक 26 centimeter, एक ये x की value हमको निकालनी है. तो ये right angle triangle है तो Pythagoras theorem लगेगी इसमें. तो अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम क्या बताती है? पाइथागोरस थ्योरम ये बताती है कि जो हाइपोटेनियस का स्क्वायर, हाइपोटेनियस में कौन सी है? लॉन्गेस्ट साइड मतलब जो है वो हाइपोटेनियस का स्क्वायर मतलब एसी का स्क्वायर. इसमें 90 डिग्री के सामने वाली हाइपोटेनियस कहलाएगी. तो दिस इज 90 डिग्री, तो ये हाइपोटेनियस हो गई. तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर यानी एसी का स्क्वायर इज इक्वल टू होगा
ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, और ये हमारा जो है वो ए सी जो है वो मतलब 26 का स्क्वायर इज इक्वल टू 10 स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर। तो इससे हम लोग एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। तो एक्स की वैल्यू कैसे आ जाएगी हमारी, ये आ जाएगी हमारी 26 का स्क्वायर होता है 676 इज इक्वल टू 10 का स्क्वायर होता है 100 प्लस एक्स स्क्वायर। तो दिस इंप्लाइज दैट एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 676 माइनस 100 इज इक्वल टू 576। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एक्स इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 576 एंड दिस इज इक्वल टू 24 सेंटीमीटर। सो 24 सेंटीमीटर इज द राइट आंसर, 24 सेंटीमीटर इज द राइट आंसर। सो क्वेश्चन नंबर 1 सी पार्ट, इफ द डायमेंशंस ऑफ ए रेक्टेंगल आर 15 सेंटीमीटर एंड 8 सेंटीमीटर देन द लेंथ ऑफ इट्स डायगोनल इज। तो एक हमको क्या कह रहा है, रेक्टेंगल दिया हुआ है, रेक्टेंगल की दो साइड दी हुई है, ये रेक्टेंगल ए बी सी डी रेक्टेंगल है, और हम जानते हैं कि रेक्टेंगल के जो फोर एंगल्स होते हैं वो 90 डिग्री पे होते हैं, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री। तो इसकी साइड एक दी हुई है 8 सेंटीमीटर एंड दिस इज 15 सेंटीमीटर। तो हमारा ये जब 90 डिग्री है तो इसके सामने वाली जो हमको इसको डायगोनल निकालना है, तो डायगोनल क्या है, ए सी। और अगर ये राइट एंगल ट्राइंगल ए डी सी अगर राइट एंगल ट्राइंगल है तो ये 90 डिग्री के सामने वाली साइड क्या होगी, हाइपोटेनियस। तो इसमें पाइथागोरस थ्योरम इंप्लीमेंट हो जाएगी कि ए सी का स्क्वायर इज इक्वल टू ए डी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो क्या होगा, इन ए राइट एंगल ट्राइंगल, इन ए राइट एंगल्ड ट्राइंगल ए डी सी, ए डी सी ट्राइंगल ए डी सी, तो क्या होगा कि ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए डी स्क्वायर प्लस डी सी स्क्वायर। ये पाइथागोरस थ्योरम से है, और ए सी का स्क्वायर डायगोनल हमको निकालना है, दिस इज ए डायगोनल और ये हमको निकालना है। तो ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू 8 स्क्वायर प्लस 15 स्क्वायर, ये जो हमको साइड दे रखी है, और ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू हो जाएगा हमारा 8 8 64 प्लस 15 इंटू 15 225 एंड दिस विल कम आउट 289 एंड ए सी विल बी अंडर रूट 289 और 289 का अंडर रूट जो है दैट इज 17। सो आंसर इज 17 सेंटीमीटर, 17 सेंटीमीटर ये डायगोनल हो गया, दिस इज डायगोनल, ए सी इज द डायगोनल। सो दिस इज द राइट आंसर, 17 इज द राइट आंसर। सो क्वेश्चन नंबर 1 डी पार्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग ट्रिपलेट्स डज नॉट फॉर्म ए राइट एंगल ट्राइंगल। तो इसमें क्या है कि ये ट्रिपलेट्स दिए हुए हैं, फोर पार्ट्स दिए हुए हैं, 1 2 3 4 इसमें ट्रिपलेट्स दिए हुए हैं। तो हमको पता होना चाहिए राइट एंगल ट्राइंगल कब होगा, जबकि पाइथागोरस थ्योरम इंप्लीमेंट होगी। और पाइथागोरस थ्योरम क्या है कि जो हाइपोटेनियस का स्क्वायर है, हाइपोटेनियस स्क्वायर इज इक्वल टू बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर, दिस इज द हाइपोटेनियस थ्योरम। तो अच्छा हाइपोटेनियस कौन, अब इस ट्रिपलेट में हाइपोटेनियस कौन सा पकड़ेंगे, जो लॉन्गेस्ट साइड होगी, तो लॉन्गेस्ट साइड कौन सी है, 10। तो ये हो गई 10 का स्क्वायर इज इक्वल टू बेस, मतलब बेस और परपेंडिकुलर में कोई भी कुछ पकड़ सकते हैं, 6 भी पकड़ सकते हैं, तो 6 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर। सो 10 का स्क्वायर मीन्स 100, 6 का स्क्वायर मीन्स 36 एंड 8 का स्क्वायर मीन्स 64। तो 100 इज इक्वल टू 36 प्लस 64 इज इक्वल टू 100। तो इसका मतलब क्या हुआ कि लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड, लेफ्ट हैंड साइड जो है वो हमारी राइट हैंड साइड के बराबर आ गई। तो इसका मतलब है यस इट फॉर्म्स ए राइट एंगल ट्राइंगल, इट फॉर्म्स ए राइट एंगल ट्राइंगल। अच्छा अगर किसी ये चारों में से यू हैव टू ट्राई विद योर ओन, आई हैव सॉल्व वन ट्रिपलेट एंड द रेस्ट ऑफ द ट्रिपलेट्स यू विल हैव टू सॉल्व विद योर ओन।
तो अगर उसमें लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड के बराबर आ जाता है तो ये राइट एंगल फॉर्म करेगा, और अगर ये लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर नहीं आता है तो आंसर होगा नो एंड इट डज नॉट फॉर्म ए राइट एंगल ट्रायंगल। सो क्वेश्चन नंबर टू ए पार्ट, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स इन द गिवन फिगर। ये एक फिगर दिया हुआ है, एबीसी राइट एंगल ट्रायंगल है बी पर, दिस इज 90 डिग्री और हमको एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, एक साइड 15 सेंटीमीटर एक साइड जो है वो 17। तो हम जानते हैं सबसे पहले कि राइट एंगल ट्रायंगल है तो पाइथागोरस थ्योरम इंप्लीमेंट होगी, और पाइथागोरस थ्योरम में 90 डिग्री के सामने वाली साइड जो है वो हाइपोटेनियस कहलाती है, और पाइथागोरस थ्योरम ये बताती है कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर जो होता है वो रेस्ट टू साइड के स्क्वायर के सम के बराबर होता है। तो इसका मतलब अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम 17 का स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स का स्क्वायर प्लस 15 का स्क्वायर। सो 17 स्क्वायर इज इक्वल टू 289 इज इक्वल टू एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस 15 स्क्वायर इज इक्वल टू 225। नाउ एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 289 माइनस 225 इज इक्वल टू 64। सो एक्स इज इक्वल टू अंडर रूट 64 इज इक्वल टू 8 सेंटीमीटर। सो दिस 8 सेंटीमीटर इज द आंसर, दैट इज एक्स इज इक्वल टू 8 सेंटीमीटर। सो क्वेश्चन नंबर 3 ऑफ एक्सरसाइज 6.5, व्हाट इट सेज इन ए ट्रायंगल एबीसी। ये एबीसी एक ट्रायंगल दिया हुआ है, एंगल ए इज इक्वल टू 48 डिग्री, एंगल सी इज इक्वल टू 42 डिग्री, स्टेट विच ऑफ द स्टेटमेंट इज ट्रू। तो ये तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इसके लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो हम फिगर को देखेंगे सबसे पहले, उसमें देखेंगे कि 90 डिग्री बी पॉइंट पे बना हुआ है, बी पॉइंट पे। तो 90 डिग्री के सामने वाली क्या होती है, हाइपोटेनियस। तो हाइपोटेनियस क्या है, एसी, और हम जानते हैं पाइथागोरस थ्योरम में राइट एंगल ट्रायंगल में अगर हाइपोटेनियस का स्क्वायर बाकी दो साइडों के बराबर होता है तो इसमें कौन सा है ऐसा। तो दिस इज द ट्रू, बिकॉज एसी स्क्वायर इज इक्वल टू एबी स्क्वायर प्लस बीसी स्क्वायर। दिस स्टेटमेंट इज ट्रू, दिस इज फॉलोइंग द पाइथागोरस थ्योरम, दिस इज फॉलोइंग द पाइथागोरस थ्योरम। सो क्वेश्चन नंबर 6 ऑफ एक्सरसाइज 6.5, व्हाट इट सेज, फाइंड द पेरीमीटर ऑफ ए रोम्बस। ये एक रोम्बस दिया हुआ है ए बी सी डी, इसका हमको पेरीमीटर निकालना है। और क्या क्या दिया हुआ है, हुज डायगोनल्स आर गिवन बिलो। एक डायगोनल दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर, दूसरा डायगोनल 8 सेंटीमीटर, और डायगोनल्स इसके ए बी सी डी रोम्बस है तो उसके डायगोनल्स क्या होंगे, एक होगा ए सी और एक होगा बी डी। और ये सबसे पहले इसमें दो प्रॉपर्टीज है रोम्बस की दो प्रॉपर्टीज है कि रोम्बस की जो है वो चारों साइडें तो बराबर होती हैं, यानी ए बी इजिकल टू बी सी इजिकल टू सी डी इजिकल टू डी ए, ये तो पहली इसकी प्रॉपर्टी है। दूसरी प्रॉपर्टी ये है कि डायगोनल्स ऑफ द रोम्बस बाइसेक्ट ईच अदर एट राइट एंगल। ये जो डायगोनल्स हैं ए सी और बी डी, दो डायगोनल्स हैं, ये एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, मतलब दो बराबर भागों में बांटते हैं, और किस पे करते हैं, 90 डिग्री पे, राइट एंगल पे। दिस इज द प्रॉपर्टी ऑफ ए रोम्बस कि एक तो चारों साइडें बराबर होती हैं और उसके डायगोनल्स जो है वो बाइसेक्ट करते हैं राइट एंगल पर। सो नाउ लेट ए बी सी डी बी ए रोम्बस हूज डायगोनल्स इंटरसेक्ट एट ओ, ओ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं ए सी और बी डी। वी नो दैट डायगोनल्स ऑफ रोम्बस बाइसेक्ट ईच अदर एट राइट एंगल। अच्छा, हमको डायगोनल दिए हुए हैं ए सी इज इक्वल टू 8 सेंटीमीटर, बी डी इज इक्वल टू 6 सेंटीमीटर। देन अगर हम ए ओ निकालेंगे क्योंकि ये बाइसेक्ट करते हैं तो ए ओ इज इक्वल टू होगा सी ओ, ये दोनों बराबर होंगे और ये पूरे के आधे के बराबर होगा, इज इक्वल टू ए सी अपॉन टू इज इक्वल टू 8 बाई टू इज इक्वल टू 4 सेंटीमीटर। इसी तरीके से बी ओ जो होगा, बी ओ इज इक्वल टू ओ डी होगा और इज इक्वल टू बी डी बाई टू होगा, इज इक्वल टू 6 बाई टू इज इक्वल टू 3 सेंटीमीटर। अब अगर हम एक राइट एंगल ट्राइंगल लेते हैं बी ओ सी, ये वाला राइट एंगल ट्राइंगल लेते हैं, हमको ये साइड भी मालूम है, ये साइड भी मालूम है, और हमको ये साइड पता लग जाएगी बी सी। तो बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू बी ओ स्क्वायर प्लस ओ सी स्क्वायर, या बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर इज इक्वल टू 9 प्लस 16 इज इक्वल टू 25। तो बी सी इज इक्वल टू अंडर रूट 25 या 5 सेंटीमीटर। तो BC क्या है, साइड, और साइड इसकी चारों बराबर होती है रोम्बस की। तो पेरीमीटर क्या होगा, पेरीमीटर ऑफ द रोम्बस इक्वल टू 4 इंटू साइड, और 4 इंटू साइड मतलब 4 इंटू 5 इज इक्वल टू 20 सेंटीमीटर। सो 20 सेंटीमीटर इज द राइट आंसर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 ऑफ एक्सरसाइज 6.5, व्हाट इट सेज, ए रेक्टेंगल मेजर्स 8 सेंटीमीटर ऑन इट्स लेंथ।
यानी रेक्टेंगल की लेंथ 8 सेंटीमीटर है, इट्स डायगोनल इज 10 सेंटीमीटर, और इसका डायगोनल जो है वो 10 सेंटीमीटर है. दिस इज डायगोनल 8 सेंटीमीटर, दिस इज लेंथ 8 सेंटीमीटर. व्हाट इज द पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, इज रेक्टेंगल एबीसीडी का हमको पेरीमीटर निकालना है. तो लेट एबीसीडी इज ए रेक्टेंगल, एबीसीडी दिस इज ए रेक्टेंगल, एसी इसका डायगोनल है, दिस इज डायगोनल विच इज 10 सेंटीमीटर, एंड बीसी इज द लेंथ ऑफ द रेक्टेंगल 8 सेंटीमीटर. तो अगर हम इसकी ब्रेथ निकाल लें तभी पेरीमीटर निकल पाएगा. तो ब्रेथ निकालने के लिए एबीसी जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल है, क्योंकि ये 90 डिग्री का एंगल है. रेक्टेंगल के चारों एंगल 90 डिग्री के होते हैं, तो इस रेक्टेंगल के सामने वाली ये हाइपोटेनियस कहलाएगी. तो 10 का स्क्वायर इज इक्वल टू एसी स्क्वायर इज इक्वल टू एबी स्क्वायर प्लस बीसी स्क्वायर, दिस इज एज पर द पाइथागोरस थ्योरम. सो 10 स्क्वायर इज इक्वल टू एबी स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर, एबी स्क्वायर इज इक्वल टू हो गया 100, 10 का स्क्वायर 100 माइनस 8 का स्क्वायर माइनस 8 स्क्वायर मतलब 64, दिस इज इक्वल टू 36. तो एबी इज इक्वल टू अंडर रूट 36, दैट इज 6 सेंटीमीटर. और ये जो एबी क्या है, दिस इज ब्रेड्थ ऑफ द रेक्टेंगल. और पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है, पेरीमीटर ऑफ द रेक्टेंगल इज इक्वल टू 2 ब्रैकेट में लेंथ प्लस ब्रेड्थ. सो 2 ब्रैकेट में लेंथ 8 है और ब्रेड्थ 6 है. सो 8 प्लस 6 14, 14 इंटू 2 28 सेंटीमीटर. सो दिस इज द पेरीमीटर. सो क्वेश्चन नंबर 8 ऑफ एक्सरसाइज 6.5, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. ए लेडर 6.5 मीटर लॉन्ग इज प्लेस्ड इन ए स्लांटिंग पोजिशन, स्लांटिंग मतलब झुकी हुई, इंक्लाइंड अगेंस्ट ए वॉल. एक जो लेडर है, दिस इज ए लेडर, ये झुकी हुई जो है वो लेडर मतलब सीढ़ी, ये लेडर पड़ी हुई है वॉल के अगेंस्ट में, ये वॉल है, इसके अगेंस्ट में ऐसी झुकी हुई पड़ी हुई है. इट्स टॉप रीचेज ए पॉइंट ऑन द वॉल विच इज 6 मीटर अबव द ग्राउंड. तो ये जो यहाँ पे जो पॉइंट है ये ग्राउंड से 6 मीटर है. सो दिस इज 6 मीटर, दिस इज 6.5 मीटर, एंड दिस इज 90 डिग्री क्योंकि वॉल है ये. फाइंड द डिस्टेंस ऑफ द बॉटम ऑफ द लेडर फ्रॉम द वॉल. सो लेडर ये डिस्टेंस निकालनी है. सो इन ए राइट एंगल ट्राइंगल ए बी सी, ए सी स्क्वायर इक्वल टू ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर, इस फिगर से. तो 6.5 का स्क्वायर इक्वल टू 6 स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर. सो बी सी स्क्वायर इक्वल टू 42.25 माइनस 36 इक्वल टू 6.25. सो बी सी इक्वल टू अंडर रूट 6.25 मीन्स 2.5 मीटर. सो दिस इज द बी सी, यानी ये यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस हमको निकालनी थी. क्वेश्चन नंबर 9, फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ के डज 1536 के फॉर्म में पाइथागोरियन ट्रिपलेट. फॉर पाइथागोरियन ट्रिपलेट ये पाइथागोरस थ्योरम इंप्लीमेंट होनी चाहिए. सो एच स्क्वायर इक्वल टू पी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. सो के स्क्वायर इक्वल टू 36 स्क्वायर प्लस 15 स्क्वायर. सो के स्क्वायर इक्वल टू 1296 प्लस 225 इक्वल टू 1521. सो के इक्वल टू अंडर रूट 1521 इक्वल टू 39. 39 इज द